अस्सलामुअलैकुम। हेयर इज डॉक्टर सदफ अदीब। आज हम बात करेंगे टीथ ग्राइंडिंग इन चिल्ड्रन, यानी बच्चों में दांत पीसना। मोस्टली रात को सोते हुए बच्चे दांत पीसते हैं। बच्चे दांत क्यों पीसते हैं, इसकी वजूहात जानते हैं। अगर बच्चों के पेट में कीड़े हों तो मोस्टली बच्चे रात को सोते हुए अपने दांत पीसते हैं। अगर बच्चा सारा दिन किसी जहनी दबाव, घबराहट या परेशानी का शिकार रहा हो तो वो रात को सोते वक्त दांत पीसते हैं। या जिन बच्चों के दांत निकल रहे होते हैं वो भी अपने दांत पीसते हैं। इंडाइजेशन या मैदे में गर्मी होने से कैल्शियम या मैग्नीशियम की डेफिशिएंसी भी एक वजह है जिसकी वजह से बच्चे अपने दांत पीसते हैं। अगर आपका बच्चा भी अपने दांत बहुत ज्यादा पीसता है तो डॉक्टर से कंसल्ट करें।